जी तो गाजरें माशाल्लाह से क्रश की जा रही हैं। ये देखिए कितनी मज़ेदार किस्म की रेड रेड गाजरें। और इसकी ये जो गाजरें होती है ना, ये इस तरह खाने में बहुत ही मज़े की लगती हैं भाई। आपका दिल चाह रहा होगा जब हम छोटे होते थे ना, तो उस वक़्त जब जो है ना ये इसी तरह गाजरें घर में हलवे के लिए बनाई जाती थी ना, तो हम चुपके से इस तरह उठाते थे और इस तरह से खाते थे। पुरानी बच्चा वाली याद ताज़ा हो गई। बड़ी मज़े की लगते थे। तो आप ऐसे ही ले खाने के लिए नहीं, बस इसका टेस्ट करना होता है। वैसे खाने में बहुत मज़े की लगती हैं जी। ऐसे सारी क्रश हो गई। ये देखिए कितनी प्यारी प्यारी रेड रेड गाजरें कितनी प्यारी लग रही हैं। और अब इसको जो है ना इस मिक्सर में डाला जाएगा। इसके बाद इसको इसमें दूध डाला जाएगा। नहीं, इसको थोड़ी देर के लिए पकाया जाएगा ना, अभी दूध नहीं डाला ना, इसे अभी पकाना है अभी। और अच्छा, तो मज़ीद ये गाढ़ी हो जाएगी जब बनेगी तो। हाँ, इस तरह ये सारी गाजरें जो क्रश की है ना, ये सारी इसमें डाल दी जाएंगी भाई। चूल्हे पे रखेंगे। खास ख्याल रखना है क्योंकि चावल जो है ना वो ग्राइंड किए हुए होते हैं, और साथ में चम्मच जो है वो चलाते रहना है क्योंकि नीचे लग जाते हैं, डलियाँ बन जाती हैं। हाँ, डलियाँ भी बन जाती हैं और बर्तन के साथ जो है ना वो चिपकने से हो जाते हैं। सही। और वो ग्राइंड किए हुए चावल नीचे बैठ जाते हैं ना। हाँ, इसलिए साथ साथ चम्मच चलाते जाएं क्योंकि दलियाँ जो बन जाएंगी ना फिर अच्छी नहीं खीर बनेगी। तो माशाल्लाह ये देखें, इसको थोड़ी देर पकाने के बाद ये कितनी खीर गाढ़ी गाढ़ी होगी अभी से जी। अभी इसमें दूध डालना है। हाँ, अभी इसमें दूध डालना है। हाँ, खीर देखें हमारी तैयार हो चुकी है। हाँ, तो इसमें दूध डाल दें। दूध के बगैर भी ये देखें कितनी मज़े की खीर तैयार हो चुकी है हमारी। इस तरह लगता है जिस तरह इसमें जी दूध ऐड किया हुआ है, लेकिन दूध इसमें ऐड नहीं किया। साथ में इसके जो है ना सौगियाँ वो तैयार की जा रही हैं भाई, सौगियाँ बनाई जा रही हैं। अब इसमें दूध डाला जाएगा। अब ये देखें आपके सामने ये दूध अब इसमें ऐड कर रहे हैं, ये देखें। लेकिन दूध डालने से पहले भी इस तरह लग रहा था जैसे दूध डाला हुआ है। हाँ, इससे एक और फ़ायदा हो जाता है कि दूध कम भी हो तो बंदे का गुजारा चल जाता है। हाँ, के लिए इसमें इलायचियाँ डालेंगे क्योंकि इनसे बहुत अच्छी खुशबू आती है, टेस्ट भी बन जाता है और खुशबू भी आती है खीर में से। हाँ, और चीनी आप हस्बे ज़रूरत डालें जितना आपको मीठा पसंद हो। गाजरें भी मीठी होती हैं भाई। हाँ, ये तो है। हाँ, चाहे तो आप चीनी की जगह पर शरबत भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चीनी का शरबत बनाकर। नहीं, चीनी का शरबत। हाँ, तो वैसे जामा चीनी रूह वगैरह कोई भी चला। फिर मज़ीद चीनी कम हो जाएगी। हाँ, इस तरह बैठते हैं, इस तरह ये मोटरसाइकिल नहीं है। बैठो बैठ गई। बिस्मिल्लाह पढ़ कर बैठते हैं कि नीचे ना गिरा दे। आगे पाँव रखो, पाँव इस तरह रख के। ऐसे मुझे तो डर लगा। बैठो। और गोद में दो फातिमा को बिठाओ। नहीं, बहुत मुश्किल है। हम साइकिल पे चले हैं भाई। उसको गोद में उठाओ ना। आप रहने दे, आप नीचे गिरा दे। चल बैठो आप झूला दो बैठो। नहीं गिराओगे, गिरे तो साथ बच्चे। मैं भी आपके साथ हूँ। नहीं तो मैं दुआ फातिमा के आपको झूला देता हूँ। बैठो चल पीछे हो जा। चलो भीतर। आज आपने मेरा और मनूर का मुकाबला है। साइकिल चलाएगा। खीर जो है ना वो अपने अरूज पर आ गई है, इतनी गाढ़ी गाढ़ी मज़ेदार कलरफुल और खुशबूदार। और अब इसमें जी सौगी ऐड की जाएगी भी। आप इसमें और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, बादाम पिस्ता काजू वगैरह जो इसमें ज़रूरत हो, लेकिन हम सिर्फ इसमें सौगी खाली किशमिश
वो ऐड कर रहे हैं भाई। और इसका गाजरों का कलर देखे कितना प्यारा है। हाँ माशाल्लाह से खीर देखें, और थोड़ी देर के लिए और हम पकाएंगे, फिर हम नीचे उतारेंगे इसे। तो बाकी जो है ना साइकिल का हमने वो उसको बंदे को 2-3 दिन का टाइम दिया है। तो वो साइकिल तो हमें सही रेट पर बन रहा था, लेकिन अभी हमारे पास पैसे थे नहीं। तो हमने कहा है भाई 1-2 दिन तक हम पैसों का हिसाब लगाकर फिर आपको हम पैसे देंगे और साइकिल ले जाएंगे। इसलिए साइकिल हम उसको वापस कर रहे हैं। और अब जो है ना दुआ फातिमा वो रो रही है। दुआ फातिमा साइकिल लेनी है, साइकिल लेनी है। तो इसको इनको मैंने झूला दिया, ये मेरे साथ गए हैं साइकिल छोड़ने के लिए। और अब जो है ना वो ये रो रही कि मैंने साइकिल पे ही झूला लेना है भाई। पापा जी डाली ये क्या इसमें डाला है? प्याज। अच्छा जी, तो फाइनली खीर हमारी जो है ना वो तैयार हो चुकी है माशाल्लाह। ये देखिए भाई माशाल्लाह से इसका कलर देखें आप कितना प्यारा है। हाँ, अब इसको डिश आउट करें और भी मैंने फिर जल्दी जल्दी काम से जाना है और मैं फिर उधर भाग जाऊँ जी। तो अब इसको जी डिश आउट करते हैं मज़ेदार खीर को। ये देखिए कितना कलरफुल और टेस्ट इसका तो भैया हम ही बता सकते हैं, हमें ही पता होगा जिन्होंने खानी है। तो देखने में तो मज़ेदार है ना। हाँ, देखने में भी जो है ना वो कितनी मज़े की लग रही है। ये आप खुद ही इसका जो है ना वो आइडिया लगा सकते हैं कितनी मज़ेदार किस्म की ये देखिए खीर है माशाल्लाह। इसकी लुक अभी ये जब ठंडी हो जाएगी तो ना मज़ीद खाने में मज़े देगी। अभी उतारी है तो मैंने कहा सबसे पहले मैं ना इसका टेस्ट करता हूँ भाई, क्योंकि मुझसे रहा नहीं जा रहा बच्चों की तरह। माशाल्लाह भाई कमाल की, इस तरह लग रहा है जिस तरह ये कस्टर्ड बना होता है। बहुत ज़बरदस्त कमाल की ये खीर बनी है भाई। ये देखें कितनी अब मज़ीद जो है ना वो गाढ़ी हो गई है। ये देखें ठंडी हो रही है तो, लेकिन फ्रीज़र में जब ये ठंडी होगी ना तो मज़ीद ये टेस्टी हो जाएगी। तकसीम कर दे भाई, बच्चों को तकसीम करने का टाइम हो गया है। बाकी बच्चों को बुलाने के लिए मोहम्मद हंस गया है भाई। तो खीर माशाल्लाह से काफ़ी ज़्यादा बन गई थी, तो हमने सोचा कि जो बंदा चीज़ खुद खाए तो वही अल्लाह की राह में तकसीम करनी चाहिए। इसलिए जो है ना हमने सोचा कि आज बच्चों को खीर टेस्ट करवाएं। पिछले दिनों में हमने रोटियां टेस्ट करवाई थी, तो आज खीर टेस्ट करवाइए। आगे बाकी बच्चे अच्छा तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। जो बहन भाई हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो को नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।